नमस्कार दोस्तों। आज मैं आपके समक्ष बहुत ही अच्छा चैप्टर लेकर आया हूँ, वात, पित्त और कफ के बारे में। आप सभी लोग जानते भी हैं, मैंने पिछले वीडियो में कवर भी किया था कि हमारा शरीर 5 तत्वों से मिलकर बना है। अग्नि, जल, वायु, आकाश और पृथ्वी। यही सारा संसार चला रहा है। और हमारा मन 3 टाइप का होता है, रजोगुण, तमोगुण और सात्विक गुण। इसी प्रकार से इन 5 तत्वों से ही मिल कर के हमारा शरीर में 3 टाइप के दोष पाए जाते हैं, पित्त दोष, कफ दोष और वायु दोष। इसको वात बोलते हैं। मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि वायु 5 प्रकार की होती है, प्राणवायु, अपान वायु, उदान वायु, समान वायु और व्यान वायु। तो वात जिसको हो जाता है वो बीमारी उसको पकड़ लेती है। अब मैं आपको समझाना चाहता हूँ, इन 5 तत्वों से ही मिलकर ये हमारा शरीर बना है। उसी के अंदर यह सारे तत्व भरे हुए हैं और हमारे अंदर जो बीमारियाँ होती हैं, इन्हीं तीनों तत्वों से, वात, पित्त और कफ के डिसबैलेंस से, विषमता होने से हमें बीमारी पकड़ती है। अब मैं आपको समझाना चाहता हूँ वात, पित्त, कफ कैसे होता है, क्या होता है। देखिए, कफ, जिसमें कफ आता है लोगों को, बलगम। कफ हमारे बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा है, लेकिन अगर अधिक हो जाता है तो बीमारी हो जाती है। कफ होता है जल, जल और पृथ्वी दोनों मिलकर कफ बनाते हैं। जल और पृथ्वी, जल और पृथ्वी दोनों मिलकर कफ बनाते हैं। जल और अग्नि दोनों मिलकर पित्त बनाते हैं। पित्त, पित्त मतलब हीट, गर्मी, जो हमारे शरीर में गर्मी प्रदान करता है। ये पित्त बन हो गया। जल और अग्नि मिलकर पित्त बनाते हैं। जल और पृथ्वी, जल और पृथ्वी मिलकर आपको, ये जल और पृथ्वी हो गया। जल और पृथ्वी ये दो मिलकर आपको कफ बनाते हैं। और आकाश और वायु ये दो मिलकर करके आपका वात बनाते हैं, वायु। अब आपको मैं बताना चाहता हूँ, ये 3 टाइप के जो कफ, पित्त और वायु, वात है, ये हमारे शरीर को कैसे डिसबैलेंस करता है, कैसे ये 3 टाइप के दोष पाए जाते हैं। जो हम जन्म लेते हैं तो हमारे सभी मनुष्यों के अंदर, सभी प्राणियों के अंदर कोई ना कोई दोष जरूर होता है। चाहे पित्त दोष होगा, चाहे कफ दोष होगा, चाहे वायु दोष होगा। लेकिन यह डिपेंड करता है कि आप किस परिस्थिति में रह रहे हैं, वहाँ का वातावरण कैसा है, आपका खान पान कैसा है, आपके परिवेश कैसा है, आपके पास लोग कैसे रह रहे हैं, ये डिपेंड करता है। तीनों चीज़ उसी से इफेक्टिव होते हैं। अगर किसी का कफ, पित्त और वायु दोष बढ़ गया है, उस मनुष्य को आप पहचानेंगे कैसे? आप अपने आप एग्जाम्पल लेके देख लीजिए। मैं आपको बताना, समझाना चाहता हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल, यदि किसी का कफ बढ़ा हुआ, उसको कफ दोष है, तो वह मनुष्य नॉर्मली जुकाम खांसी समस्या परेशान रहेगा, उसको अस्थमैटिक प्रॉब्लम रहेंगी, सांसों लेने में प्रॉब्लम होगी। और इसके अलावा वह मनुष्य, उसका बाल हमेशा मोटा होगा, घना होगा, काला होगा, स्किन सॉफ्ट रहेगी और चमकदार रहेगी। वह आदमी डिसीजन मेकिंग होता है, कफ प्रकृति वाला, और बहुत ही मेहनती होता है, आज्ञाकारी होता है, और एंग्री पावर उसके अंदर कम होता है, क्रोध उसको बहुत ही कम आता है। ये सब लक्षण है कफ प्रकृति वाले का। और जिसको वात प्रकृति होती है, वात मतलब वायु, वायु प्रकृति वाला मनुष्य बहुत ही, वायु होता है ना तीव्र गति वाला, बहुत ही तेज भक्ति वायु तीव्र गति वाला होता है। उसके अंदर रजोगुण होता है। वो बहुत कुछ करना चाहता है लाइफ में और बहुत ही मेहनत करता है। जैसे व्यापारी हैं, ये लाइफ में बहुत आगे बढ़ जाते हैं और उतना ही मेहनत करते हैं। इनके अंदर रजोगुण होता है। तो वात प्रकृति वाले इस टाइप के मनुष्य होते हैं और उनका डिसीजन मेकिंग बहुत ही अच्छा होता है, मेमोरी पावर तेज़ होता है, दिमाग अच्छा होता है, बहुत ही फास्ट मूवमेंट होता है और हेल्पफुल नेचर होता है। अब मैं आपको बताता हूँ पित्त प्रकृति के लोगों को। पित्त प्रकृति के लोग
उनके बाल हल्के ब्राउन कलर के होंगे और बहुत ही पतले होते हैं, सिल्की टाइप। स्किन सॉफ्ट रहती है और उनको क्रोध बहुत जल्दी आता है। डिसीजन मेकिंग बहुत ही कम होता है, डिपेंड रहते हैं दूसरे के ऊपर मोस्टली, और उनका स्किन ड्राई रहता है। आंखें छोटी छोटी होंगी, शरीर पतला होगा, कितना भी खाना खा लेंगे लेकिन शरीर पतला ही रहेगा। वो पित्त दोष के प्रकृति के आदमी होते हैं। पित्त का मतलब होता है हीट। फॉर एग्जांपल जैसे राजस्थान है, राजस्थान के लोग हमेशा दुबले पतले होते हैं क्योंकि राजस्थान में गर्मी बहुत पड़ती है। आप इसे समझ लीजिएगा कि कफ ठंडा होता है, पित्त गर्म होता है और वायु, सब जानते हैं वायु प्रगतिशील होती है। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये 3 कफ, पित्त और वायु है, इसका समय क्या होता है, ये कब ज़्यादा अग्रेसिव होता है। कफ का टाइम है मॉर्निंग का 4 बजे से लेकर के सुबह 6-7 बजे तक, जब सनराइज़ होता है उस समय कफ पूर्ण रूप से एक्टिव होता है और ये छोटे बच्चों को अधिक पकड़ता है। कफ की प्रॉब्लम, निमोनिया, खांसी, जुखाम, उसमें एक्टिव रहता है। ऐसे बीमारियां कफ प्रकृति वाले को होती है। इसके बाद सुबह से लेकर के सनराइज़ जब हो जाता है 8-10 बजे के बाद से शाम के 5-6 बजे तक, जब गर्मी रहती है, तब पित्त दोष एक्टिव होता है। यह यंग एज के लोगों के लिए होता है। जैसे यंग एज की बीमारियां पकड़ती हैं, यह पित्त दोषों को पकड़ती हैं। इसके बाद आता है वायु दोष। इसका समय रात का होता है। रात के समय वायु बहुत ही गतिशील होती है, शांत होता है, इसलिए वायु गतिशील होती है। यह प्रकृति शाम के टाइम में एक्टिव होती है। अब मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि हर मनुष्य के अंदर यह दोष तीनों पाए जाते हैं। जब कोई दोष एक्टिव हो जाता है ज़्यादा, उसको वही बीमारी पकड़ लेती है। हर प्रकृति के लोगों को हर तरह की बीमारी नहीं पकड़ती है। जिसका कफ बढ़ा हुआ है उसको कफ टाइप बीमारी पकड़ेगी, जिसका वात बढ़ा हुआ है उसको गठिया रोग पकड़ेगा, वायु संबंधी बीमारियाँ पकड़ेंगी, और जिसका पित्त बढ़ा हुआ है उसको हीट वाली बीमारियाँ पकड़ेंगी। अब मैं आपको समझाना चाहता हूँ, यह जो कफ, पित्त और वायु वात है, यह किन लोगों को नहीं पकड़ता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, जो मनुष्य सुबह उठता है अर्ली मॉर्निंग 4-5-6 बजे तक, उसको यह कभी नहीं पकड़ता। रीज़न बिहाइंड, कफ मॉर्निंग में एक्टिव होता है। जो मनुष्य सुबह उठ रहा है उसका मोशन साफ़ होता है क्योंकि कफ गीला रहता है मॉर्निंग में। जब गर्मी बढ़ जाती है तो कफ सूखने लगता है, उसका मोशन हार्ड होना शुरू हो जाता है। इसीलिए जो मनुष्य सुबह जल्दी उठता है तो कभी मोशन की प्रॉब्लम नहीं होगी, कभी पेट की प्रॉब्लम नहीं होगी, कभी गैस्ट्रिक प्रॉब्लम नहीं होगी। जो मनुष्य लेट उठते हैं उनकी ये समस्या धीरे धीरे ग्रसित कर लेती है। और अब मैं समझना चाहता हूँ, अगर ये तीनों आपको बैलेंस बनाएगा, कभी बीमारी पकड़ेगी ही नहीं। ये आयुर्वेद के हिसाब से है और ये आज तक हम आयुर्वेद को मानते चले आए हैं। अब मैं आपको समझाना चाहता हूँ कौन कौन से आसन करने से कौन कौन से प्रकृति के लोग अपनी बीमारी ठीक कर सकते हैं। पहला है, आपको मैं बताना चाहता हूँ कफ। जो कफ प्रकृति के लोग होते हैं उनके लिए ये कफ गले से ही उत्पादित होता है। तो कफ प्रकृति के लोग जो होते हैं उनको शीर्षासन, सर्वांग आसन, हल आसन, कपाल भाती, इस तरह के प्राणायाम करना चाहिए। दूसरा मैं आपको बताता हूँ, वात प्रकृति के लोग वीर्य आसन, मत्स्य आसन, वृक्ष आसन, इसके अलावा सूर्य नमस्कार, गोमुख आसन, गतिमय वक्र आसन, ये सारे आसन कर सकते हैं। इसके बाद मैं आपको समझाता हूँ कि पित्त के लोग किस तरह कर सकते हैं। जिसको पित्त की प्रॉब्लम, वो सूर्य नमस्कार सबसे अच्छा आसन। दोस्तों, ये आसन आपको याद नहीं रहेंगे, सबसे सरल तरीका मैं बता देता हूँ जिसको आप फॉलो कर सकते हैं। सूर्य नमस्कार के अंदर 10 से 12 आसन आ जाते हैं। एक चक्र सूर्य नमस्कार में 10 से 12 आसन आ जाते हैं। सिर्फ आप सूर्य नमस्कार के 10 चक्र कर लीजिए, आपके पास कोई बीमारी आएगी ही नहीं। उसमें सारे आसन कवर कर लेता है वो। इसके बाद ये आसन हो गया। और प्राणायाम में आपको सिर्फ भ्रस्तिका, अनुलोम विलोम और कपाल भाती, जो मनुष्य यह 15 मिनट ये तीनों प्राणायाम कर लेता है उसके तीनों
प्रकृति जो है कफ, वायु, वात और पित्त तीनों बैलेंस रहते हैं। कभी उसके पास बीमारी आ ही नहीं सकती है, चाहे ठंडी हो, चाहे गर्मी हो, चाहे बरसात हो, यह सब में समान रहता है। जो मनुष्य सिर्फ सूर्य नमस्कार के 10 चक्र कर लेगा और भ्रस्त्रिका, अनुलोम विलोम और कपालभाति ये कर लेगा, ये उस तीनों उसके बैलेंस रहते हैं, बीमारी उसके पास आएगी ही नहीं। ये सबसे सरल तरीका है। अब एक बार आजमा करके देख लीजिए। मैंने आजमाया हुआ है, आज तक मैं बीमार नहीं पड़ा हूँ। पहले बीमार बहुत पड़ता था, लेकिन आजकल मैं एकदम निरोगित रहता हूँ, क्योंकि मैं डेली 15 मिनट प्राणायाम करता हूँ और 5-10 मिनट योगा कर लेता हूँ समय निकाल करके। दोस्तों, आशा कि मैं आपको समझा सका हूँ। अगर आप भी फॉलो करेंगे, आपके पास बीमारी आएगी नहीं। तो बीमारी आने से मनुष्य डिस्टर्ब हो जाता है। थैंक यू वेरी मच मुझे सुनने के लिए और मुझे फॉलो करने के लिए। धन्यवाद।